Hello everyone, this is Dr. Krishan Rajbhar. I am ENT, head and neck surgeon, allergy asthma specialist trained from USA. I practice in South Delhi, DDM Madangir area and I am associated with Apollo Hospital also. आज कफोलॉजी के सेगमेंट में हम डिस्कस करेंगे बेसिकली कफ के बारे में, चाहे वो प्रोडक्टिव कफ हो, ड्राई कफ हो, वो पीडियाट्रिक पॉपुलेशन बच्चों में भी हो, एडल्ट्स में भी हो, वयस्क में भी हो, ड्राई प्रोडक्टिव दोनों के बारे में इम्पॉर्टेंट चीज़ें जो मरीज़ों को, जो पेशेंट्स को जानना चाहिए वो डिस्कस करेंगे बेसिकली। और इसमें बेसिकली जो खांसी, स्पेशली खांसी में जो ओवर द काउंटर मेडिसिन्स मरीज़ लेते हैं उसका क्या नुकसान है ये भी हम डिस्कस करेंगे, क्यों नहीं लेना चाहिए। और कई बार आपने देखा है कि आप केमिस्ट से, फार्मेसी से दवाइयाँ ले लेते हो कफ सिरप, लेकिन आपकी खांसी नहीं सही होती और इससे फिर 6 महीने, 2 महीने, 3 महीने बाद या 1 महीने बाद आपको पता चलता है आपको ये वाली बीमारी है। वो एक बहुत नुकसान है कि आप बिना चिकित्सा इलाज के, बिना ट्रीटमेंट, प्रॉपर कंसल्टेशन के आप खांसी का इलाज खुद से ले रहे हैं फार्मेसी से, वो बाद में कॉम्प्लिकेशंस होते हैं। तो मैं आपको बोलूँगा कि खांसी ऐसा नहीं है कि केवल गले की वजह से या छाती के इन्फेक्शन की वजह से होता है। खांसी के और भी कारण होंगे, हो सकता है ऐसा भी देखा गया है कई बार माइग्रेन कारण होता है खांसी का, और कई बार क्या होता है कि एसिडिटी कारण होता है खांसी का, कई बार क्या होता है नाक की बीमारी, नाक और साइनस की बीमारी खांसी का कारण होती है। तो अब वही इस वीडियो में हम वही सब डिस्कस करेंगे और कैसे बेसिकली बेसिक मैनेजमेंट कैसे करना चाहिए। तो बेसिकली देखिए, फेफड़े की वजह से खांसी आ सकता है और ये भी डिपेंड करता है कि सूखी खांसी है कि बलगम वाली खांसी। अब फेफड़े में जैसे ब्रोंकाइटिस होता है, अस्थमा होता है, आपको COPD वगैरह होता है, जो बेसिकली अगर कोई लंबे टाइम से धूम्रपान करे तो उन मरीज़ों में होता है। और बाकी जैसे कि एक बार देखा गया है कि गले का इन्फेक्शन, आपको टॉन्सिलाइटिस या फेरिंजाइटिस, थ्रोट इन्फेक्शन हो गया, अब वो आपने इलाज टाइमली नहीं लिया, ENT स्पेशलिस्ट के पास जाके टाइमली इलाज नहीं लिया, तो वो क्या होता है, वो फिर लेरिंजाइटिस में स्प्रेड हो जाता है, कन्वर्ट हो जाता है। वो लेरिंजाइटिस बेसिकली अब लैरिंग्स का इन्फेक्शन होता है, उसमें क्या होता है, आपको बोलने की आवाज़ में परिवर्तन हो जाता है। जनरली एक सुझाव आपको आपके ENT सर्जन आपको देते होंगे कि जब आपको लेरिंजाइटिस वाला स्टेज हो जाता है तो बोलते हैं गरारे नहीं करने को, फेरिंजाइटिस वाले में आपको गरारे करने को बोलते हैं। कई बार क्या होता है, मरीज़ लेरिंजाइटिस में भी गरारे करता है और कॉम्प्लिकेट होकर आता है। सिमिलरली जब वो भी कंट्रोल नहीं करता, मरीज ट्रीटमेंट प्रॉपर नहीं लेता लेरिंजाइटिस, तब जाके वो ब्रोंकाइटिस वाले स्टेज में जाता है, उसमें खांसी हो जाता है और खांसी लंबे टाइम तक रहता है। सिमिलरली कई बार क्या होता है कि हमारा वजन बढ़ा हुआ है, हमारी लाइफस्टाइल ऐसी, हम रात को जग रहे हैं और भी बहुत, तो उसमें क्या होता है GERD या LPRD, एसिडिटी वाली समस्या हो जाती है। वो जब तक नहीं कंट्रोल करेंगे खांसी नहीं होगा। तो इसमें इस वाली, जब काफ़ी वजन वाले पेशेंट होते हैं कि ओबेस पेशेंट होते हैं, उनमें ये समस्या होता है और वो खांसी सिरप लेते रहते हैं, ये नहीं ट्रीटमेंट हो पाता उनकी लेरिंगोस्कोपी नहीं हो पाती, एंडोस्कोपी नहीं हो पाती और ये चलता रहता है और फिर वो बोलते हैं खांसी नहीं सही हो रहा है। सिमिलरली कई बार क्या होता है, साइनसेस, नाक और साइनस की इन्फेक्शन होती है, साइनोसाइटिस होती है, उससे क्या होता है, बलगम नाक के थ्रू मुंह में आता है, वो खांसी का कारण होता है। उसमें क्या होता है, कई बार साइनस को ट्रीटमेंट करना होता है, हम नाक का स्प्रे वगैरह देते हैं और ज़रूरत पड़ती है तो ऑपरेशन करते हैं। ये मूलतः कारण है। अगर आपको खांसी का प्रॉपर ट्रीटमेंट लेना है तो आप ENT स्पेशलिस्ट के पास प्रॉपरली जाएं और प्रॉपर ट्रीटमेंट लें। इसके साथ साथ साउथ दिल्ली में हम सप्ताह में 2 बार शिविर करते हैं, फ्री शिविर करते हैं, उसमें कुछ जांच फ्री होती है। अगर आप वो हमारे क्लिनिक पे विजिट करके वो लाभ उठा सकते हैं। जनरली सप्ताह के पहले बृहस्पतिवार, आखिरी बृहस्पतिवार को होता है। धन्यवाद।